दोस्तों, क्या आपके मोबाइल के स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है? बहुत स्लो आवाज़ आ रहा है, सुनाई तक नहीं दे रहा है, या फिर आपके फ़ोन का स्पीकर ख़राब हो गया है? कैसे आप अपने फ़ोन के स्पीकर को ठीक कर सकते हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने चाह रहा हूँ। दोस्तों, मोबाइल के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स हैं जिसे एक बार अपने मोबाइल के अंदर करने के बाद आप अपने मोबाइल स्पीकर को नया जैसा बना सकते हैं। जब भी आप अपने फ़ोन के अंदर म्यूज़िक प्ले करेंगे, वीडियो देखेंगे, स्पीकर से तेज़ आवाज़ आएगा। अगर आप जानना चाहते हैं मोबाइल स्पीकर को कैसे आप ठीक कर सकते हैं, कैसे आप अपने मोबाइल स्पीकर को नया जैसा बना सकेंगे, वीडियो को बिना उसकी पूरे आखिर तक ज़रूर देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले उसमें एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलता है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूँ, अगर आपके फ़ोन के स्पीकर से आवाज़ बहुत कम सुनाई दे रहा है, स्पीकर से आवाज़ ना के बराबर आ रहा है और आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं अपने फ़ोन स्पीकर से, तो कैसे आप अपने फ़ोन स्पीकर को ठीक कर सकते हैं, कैसे अपने फ़ोन स्पीकर में जो भी प्रॉब्लम है ठीक करेंगे, इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल में प्रोसेस बताऊंगा। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन स्पीकर को क्लीन करना है। दोस्तों, स्पीकर के अंदर बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, कचरा, पानी वगैरह चला जाता है, जिसकी वजह से स्पीकर से सही से आवाज़ सुनाई नहीं देता है। और पहले ट्रिक के अंदर आपको स्पीकर पहले क्लीन करना है, फिर आपको दूसरा सेटिंग बताऊंगा जिससे आप अपने फ़ोन स्पीकर को बूस्ट करेंगे ताकि आपको तेज़ आवाज़ सुनाई दे। तो अपने मोबाइल में किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना, और यह पहला ट्रिक है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पर सर्च कर लीजिए फिक्स माई स्पीकर। जैसे आप ये सर्च करते हैं, ये पहला लिंक ओपन करना है। जैसे आप ये लिंक ओपन करते हैं, सबसे पहले से अपने मोबाइल में वॉल्यूम आपको फुल करना है। वॉल्यूम फुल करने के बाद स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। जैसे यहाँ पर नीचे आते हैं, ये बटन के ऊपर एक बार टैप करना है। जैसे यहाँ पर टैप करेंगे, आपके फ़ोन से एक अलग ही आपको साउंड सुनने को मिलेगा, स्पीकर से एक डिफरेंट साउंड आएगा, जिसकी वजह से स्पीकर में जो भी डस्ट है, पानी है, कचरा वगैरह है, वो स्पीकर यहाँ पर क्लीन हो जाएगा। ठीक है, तो इसके ऊपर क्लिक करके आपको कुछ सेकंड वेट करना है और स्पीकर से एक तेज़ आवाज़ आएगा और स्पीकर के अंदर जो भी डस्ट पार्टिकल, पानी वगैरह, कचरा वगैरह होगा, वो यहाँ पर क्लीन हो जाएगा। तो पहला ट्रिक के अंदर आपको ये करना है। ये करने के बाद देखेंगे आप आपके फ़ोन के स्पीकर से आपको सही से आवाज़ सुनने को मिलेगा। ये था पहला ट्रिक। अभी बढ़ते हैं दूसरा सेटिंग, और ये सेटिंग है क्या जिससे आप अपने वो स्पीकर को बूस्ट करेंगे, ये बताने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना। आपका लाइक करने से हमें मोटिवेट मिलता है, और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जहाँ पर भी उसके शेयर करना, ताकि अगर उनके फ़ोन में भी स्पीकर में प्रॉब्लम है, ये वीडियो देखकर स्पीकर प्रॉब्लम ठीक कर सकें। दोस्तों, अपने फ़ोन के अंदर आपको प्ले स्टोर ओपन करना है। सर्च के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पर सर्च कर लीजिए वॉल्यूम बूस्टर। ये सर्च करना है, सबसे ऊपर ये एप्लीकेशन आपको देखने को मिलेगा, ये ऐप डाउनलोड करना है। अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ पर रेटिंग देखिए 4.3 की रेटिंग है, 5 करोड़ से ज़्यादा डाउनलोड्स हैं, बहुत ही ट्रस्टेड ऐप है। ये ऐप डाउनलोड करना है। जैसे आप ये ऐप ओपन करेंगे तो यहाँ पर यह फुल स्क्रीन के अंदर ओपन नहीं होता है, छोटे से साइज में यहाँ पर ओपन होगा। ठीक है, तो यह परमिशन यहाँ से अलाउ करना, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से इसे क्लोज करते हैं, तो ये देखिए ये रहा वो ऐप वॉल्यूम बूस्टर। ओपन करना, देखिए फुल स्क्रीन के अंदर ये ओपन नहीं होता है, छोटे से साइज में नीचे यहाँ पर ये ओपन होगा। ठीक है, तो यहाँ पर सेटिंग ऑप्शन है, सेटिंग ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, फिर सेटिंग्स पर क्लिक कीजिए। नीचे यहाँ पर ऑप्शन है मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद इसे आपको 60% पर सिलेक्ट करना है। 60% से ज़्यादा आपको नहीं करना है, नहीं तो आपके फ़ोन का स्पीकर डैमेज हो सकता है, ख़राब हो सकता है। ठीक है, तो इसे 60% पर ही सेट करके रखिए। फिर यहाँ से बैक करना है, फिर नीचे देखिए वॉल्यूम, इससे यहाँ पर कि जब आप अपने फ़ोन में वॉल्यूम यहाँ पर बढ़ाते हैं, ये वॉल्यूम यहाँ से बढ़ता है। ठीक है, अगर आप कम करेंगे यहाँ से ये कम होगा, तो ये आपके फ़ोन का जो वॉल्यूम है ये है। ठीक है, जैसे यहाँ पर वॉल्यूम में बढ़ाता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पर ये बढ़ रहा है, तो इसे आप यहाँ से फुल कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नीचे देखिए ऑप्शन है बूस्ट, यहाँ पर आपको करना क्या है, बूस्ट। सबसे पहले तो इसे आप 20% में यहाँ पर सेट कीजिए। 20% करने के बाद अभी आपको अपने मोबाइल के अंदर एक म्यूज़िक प्ले करके सुनना है। जब आप म्यूज़िक प्ले करके सुनेंगे, आप देखेंगे आपके फ़ोन के स्पीकर से आपको तेज़ और क्लियर आवाज़ साउंड सुनने को मिलेगा।
सभी फ़ोन के अंदर 20% करने के बाद आवाज़ कई गुना तक बढ़ जाता है। लेकिन अगर 20% करने के बाद भी आपको आवाज़ कम सुनाई दे रहा है, आपको ऐसा लग रहा है, तो फिर आप इसे थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, यानी आप इसे 40% कर दीजिए। 40% करने के बाद तो आप खुद देखेंगे किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज़ करती हो, सभी फ़ोन के अंदर 40% के अंदर बहुत ही तेज़ आवाज़ आपको सुनने को मिलेगा, तेज़ साउंड आएगा। ठीक है, इस तरीके से आपको यहाँ पर बढ़ाना है। डायरेक्ट आपको इसे फुल नहीं करना है। ठीक है, थोड़ा थोड़ा करके आपको इसे बढ़ाना है। म्यूज़िक प्ले करके सुनिए, आवाज़ सही से आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। अगर 40% के अंदर भी आपको लग रहा है आवाज़ कम आ रहा है, फिर आप इसे यहाँ से बढ़ा सकती हो। अगर आप ये 2 सेटिंग अपने फ़ोन के अंदर कर लेती हो, पहले सेटिंग के अंदर मैंने आपको बता दिया, स्पीकर के अंदर जो भी डस्ट, कचरा, पानी वगैरह पार्टिकल्स हैं वो आप कैसे क्लीन करोगे ताकि स्पीकर से सही से आवाज़ सुनाई दे। और दूसरे सेटिंग के अंदर कैसे स्पीकर को बूस्ट करना है। अगर आप ये 2 सेटिंग कर लोगे, स्पीकर से आपको सही से आवाज़ सुनाई देगा और तेज साउंड भी स्पीकर से आएगा, नया जैसा आपका फ़ोन का स्पीकर बन जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला हो, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।